हेलो गाइस, तो वापस से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल बैक टू बैक गेमर में। तो आज हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं जो मैंने अमेजोन से मंगाई है 8 GB रैम डाटा की 2666 मेगाहर्ट्ज, जो हम लोग एसर प्रेडिएटर में अपने अपग्रेड करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं। ठीक, ये हम लोगों ने रैम को, ये बिल है, ये है डाटा की रैम 2666 मेगाहर्ट्ज 8 GB। आप देख सकते हैं DDR4 रैम है, और ये सब कुछ मैंने मैच करके ली हुई है। ये बिल्कुल कंपेटेबल है अपने एसर प्रेडिएटर थी हेलियोस 300 i5 8th जनरेशन, जो कि 2018 वाला मॉडल है मेरे पास, तो उसमें हम लोग डालेंगे। ठीक है, तो इसको यहाँ से काट लेंगे। अरे बहुत हार्ड है ये। एट जी बी रैम है, नॉट रिफंडेबल है ये। ठीक है, तो अब हम लोग इसको बाहर निकालेंगे। ये डाटा की है, देखिए ये रैम है डाटा की। ये देखिए कितनी छोटी सी है एकदम। तो अब हम लोग इसको लैपटॉप में लगा के देखेंगे ये वर्क कर रही है या नहीं। ये देखिए बिल्कुल छोटी सी है। ठीक है, तो अब हम लोग जो है इसको लैपटॉप में लगाएंगे। तो इसको बंद कर देते हैं। अब आते हैं अपने लैपटॉप के पास। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा इस, तो उसके लिए आप बने रहिए, मेरे वीडियो को देखते रहिए। तो हम लोग जो है इसका स्लॉट खोलेंगे और फिर इसमें इंक्लूड करेंगे। ये हार्ड डिस्क वाला स्लॉट है और ये रैम वाला स्लॉट है। तो हम लोग ये रैम वाले स्लॉट में इसको इंक्लूड कर देंगे। इसके बाद इसको खोलेंगे। ये मेरी 8 GB पहले ही से इसमें पड़ी हुई है, और हम लोग 8 GB और अपग्रेड करेंगे। ठीक है,
शायद ये थोड़ी हार्ड लग रही है, ये फिट हो ठीक। ये देखिए ये फिक्स हो गई है, ये बिल्कुल स्लॉट इसके देखिए पूरी ही फिक्स हो गई। तो अब हम लोग इसको बंद कर देंगे। ये उस साइड में था ना, अभी ये देखते हैं गाइस चलती है या नहीं। तो ठीक है, तो अब हम लोग अपना लैपटॉप ओपन करेंगे। ठीक, ये देखिए गाइस हमारा एसर प्रेडिटर Helios 300 8th जनरेशन वाला है। ये देखिए अब हम इसको ऑन करेंगे, देखते हैं ये चलता है नहीं। देखते हैं, ये थोड़ा टाइम लेगा, फर्स्ट टाइम बूट होने में थोड़ा टाइम लेगा क्योंकि ये एडजस्ट कर रहा है कौन सी रैम लेनी है कौन सी रैम नहीं लेनी है। तो ये अभी लाइट चल रही है, देखते हैं ये रैम चलता है या नहीं चलता है। फाइनली ये बूट हो चुका है। अगर आप भी अपने एसर प्रेडिएटर Helios 300 में रैम अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप अडाटा की रैम अमेज़ॉन से परचेज़ कर सकते हैं। तो ये बूट हो चुका है, अब देखते हैं ये वर्क कर रही है नहीं कर रही है। ठीक है, तो देखते हैं टास्क मैनेजर खोल के मेमोरी कितनी दिखा रहा है। सो फाइनली गाइस रैम अपग्रेड हो चुकी है। ये देखिए 15.8 GB दिखा रहा है। अगर आपको सही से ना दिख रहा हो, ये मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ये 15.8 GB रैम दिखा रहा है जो कि अपग्रेड हो चुकी है। ये देखिए ये 2.6 GB अवेलेबल दिखा रहा है, यानी कि यूज्ड हो रही है, और 15.8 GB रैम पूरी दिखा रहा है। तो इसका मतलब रैम हमारे में चल गई है, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं। अब हम कोई भी टास्क खोल के देखते हैं। ये देखिए गाइस कितनी जल्दी ओपन हो रहा है। तो इससे थोड़ी गेमिंग अच्छी हो जाएगी और एडिटिंग अच्छी हो जाएगी और थोड़ा हमारा लैपटॉप फास्ट हो जाएगा। ठीक है, तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो।